न्यूज एटीन से हो कबर। या सर्व बातम्या अस्पष्ट होत गेल्या भारतीय राजकारणात जनतेला अगदी सहज मूर्ख बनवले जात व मूर्ख बनवण्यासाठी सर्वात सोपा मार्ग म्हणजे हिंदू मुस्लिम वाद आम आदमी पार्टीचे राष्ट्रीय प्रवक्ता संजय सिंग यांनी काही धक्कादायक खुलासे केले महागाई बेरोजगारी भ्रष्टाचार महिलांवरील अत्याचार अशा अनेक महत्वाच्या गोष्टीकडे दुर्लक्ष व्हावे म्हणून भाजप व आर एस एस चा हा डाव असल्याचे स्पष्ट सांगितले राजकारणात लोकांच्या भावना भडकवून मूळ मुद्द्यावर लक्ष हटवणे ही जुनी चाल आहे महागाई बेरोजगार शिक्षण आरोग्य या गंभीर समस्यांकडे जनता प्रश्न विचारू लागली की त्याचे लक्ष दुसऱ्याच दिशेला वळवण्यासाठी हिंदू मुस्लिम वाद मंदिर व मशिदी से मुद्दे पुढे आणले जातात पाहूया संजय सिंह काय म्हणाले अपराध कैसे रुकेंगे अपराध करने वाले लोग कौन है अपराध फैलाने वाले लोग कौन है कम्युनल वायलेंस कम्युनल वायलेंस कम्युनल वायलेंस के मामले में 2019 से 2024 की तुलना अगर आप करेंगे चौरानबे प्रतिशत की वृद्धि हुई है मान्य चौरानबे प्रतिशत देश में सांप्रदायिक दंगों में वृद्धि हुई है ये आंकड़े हैं और कम्युनल वायलेंस क्यों हो रहे है आप देश भर में भड़काऊ भाषण देते हैं आपके लोग नफरती बातें करते हैं आपके लोग जब दूर पूरी दुनिया अंतरिक्ष में पहुंच रही है पूरी दुनिया अपने तकनीक का विस्तार कर रही है तो आप कबर खोदने में लगे हुए हैं मस्जिद के अंदर मंदिर खोदने में लगे हुए हैं पूरी दुनिया जब आगे बढ़ रही है विकास की ओर तो आप देश में नफरत फैलाने में लगे हुए हैं अगर आप इतिहास पढ़ाना चाहते हैं मुगलों का इतिहास पढ़ाना चाहते हैं पढ़ाइए मुगलों का इतिहास लेकिन गृह मंत्री जी यहाँ पे बैठे हैं मैं पूछना चाहता हूं एएसआई प्रोटेक्टेड जो संस्थान है जो संपत्तियां हैं वो आपकी है आपकी सुरक्षा में है वो चाहे ताजमहल हो वो चाहे लाल किला हो वो चाहे देश की तमाम मुगलों ने अंग्रेजों ने जिन लोगों ने संपत्तियां बनाई वो सारी की सारी संपत्तियां आपके द्वारा संरक्षित और आप ही के लोग कहते हैं इसको हम तोड़ डालेंगे इसको हम खोद डालेंगे इसको हम उजाड़ डालेंगे तो चलो ताजमहल तोड़ते हैं चलो लाल किला तोड़ते हैं चलो ये अंग्रेजों ने जो दिल्ली का रेलवे स्टेशन बनाया इसको तोड़ते हैं चलो पूरे देश में खोदते हैं सारी सड़कें तोड़ते हैं सारे पुल तोड़ते हैं तोड़ते हैं पूरे देश में तोड़ फोड़ करते हैं आप आप देश भर में अगर इतिहास पढ़ाना चाहते हैं तो पढ़ाइए इतिहास पढ़ाइए दलितों को तालाब में पानी पीने की इजाजत नहीं थी किस मुसलमान ने कहा था हारी में बांध के दलितों को सामने हारी बांध के चलना पड़ेगा किस मुसलमान ने कहा था हमारे बगल में बैठ के दलित खाना नहीं खा सकता किस मुसलमान ने कहा था दलितों को मंदिर के प्र, मंदिर के अंदर प्रवेश वर्जित है किस मुसलमान ने कहा था किस मुसलमान ने कहा था कि जानवर तालाब में पानी पी सकता है लेकिन दलित समाज का व्यक्ति पानी नहीं पी, सक, पी सकता अब आप अगर इतिहास पढ़ाना चाहते हैं पढ़ाइए देश भर में इतिहास होते चक्का बऱ्याच दिवसापासून हिवरा ते इजनी रस्त्याचे काम रखडल्याने शालेय विद्यार्थी व वा नागरिकांना वाहतूक करण्यासाठी रस्त्याचे पूर्ण काम न झाल्यामुळे याकरिता चक्काजाम आंदोलनाचा इशारा देण्यात आला होता यापूर्वी नागरिकांनी चक्काजाम आंदोलन केले होते यवतमाळचे आमचे प्रतिनिधी पंडित कदम यांनी दिलेल्या माहितीनुसार ठातूर मातूर काम करून तसाच रस्ता प्रलंबित ठेवला होता अखेर आज इजने येथील नागरिक व शालेय विद्यार्थी यांचा मनस्ताप अनावर झाल्याने आज सकाळी अकरा वाजता राष्ट्रीय महामार्गावर हिवरा बस स्थानक येथे चक्काजाम आंदोलन करण्यात आले महाराष्ट्राची शान आणि लोककलेचा अभिमान असणाऱ्या पारंपरिक लावणीची पथका नव्या पिढीतील तरुणींनी फडकवत ठेवावी असे आवाहन लावणी अभ्यासक प्राध्यापक शाहीर शेषराव पठारे यांनी मंगळवारी दिनांक अठरा रोजी अहिल्यानगर येथे केले महाराष्ट्र शासनाच्या सांस्कृतिक कार्य विभाग व सांस्कृतिक कार्य संचालनाच्या वती अहिल्यानगर येथील लक्ष्मीनारायण मंगल कार्यालयात आयोजित दहा दिवसीय निवासी लावणी नृत्य प्रशिक्षण शिबिरात ते बोलत होते या शिबिराच्या संचालिका लावणी सम्राज्ञी राजश्रीताई काळे नगरकर राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त ज्येष्ठ ढोलकी वादक पांडुरंग गोटकर ज्येष्ठ हार्मोनियम वादक भालेराव व शिबीर समन्वय भावना राऊत आदी यावेळी उपस्थित होते दिस इस वीडियो में अगर आप मेरे जानून के लिए लाइक करा सब्सक्राइब करा धन्यवाद